मालिक बहुत निर्दयी था। वह रोज बिना किसी वजह के उस बेचारी बिल्ली को मारता पीटता था। एक दिन उसने बिल्ली को बहुत मारा और जंगल में फेंक दिया। तभी अचानक एक शेर की नज़र उस पर पड़ी। शेर ने उसे उठाया। शेर को बिल्ली पर दया आ गई। वह उसे धीरे से उठाकर चल दिया। अपनी गुफा में ले गया। शेर जंगल से एक चूहा पकड़कर लाया, उसे पकाया और बिल्ली को खिलाया। बिल्ली चूहा खाकर बहुत खुश हो गई। दूसरा दिन शेर शिकार पर गया था। तभी वो किसी जाल में फंस गया। फिर अचानक बिल्ली को नज़र शेर पर गया तो उसे बचाने का कोशिश किया। फिर शेर को बचा देता है।